तो कैसे अपने Realme C85 5G में लो साउंड प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। आपके पास ईयरफोन है तो एक में ज़्यादा साउंड आ रहा है, एक में कम साउंड आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करना है तो आपको बताने वाला। तो सेटिंग्स पर एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिएगा। नीचे पर यहाँ पे एक ऑप्शन देखने मिलेगा एसेसिबिलिटी, तो एसेसिबिलिटी पे क्लिक करना होगा। अब एसेसिबिलिटी पे जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पे एसेसिबिलिटी दिख रहा है, तो एसेसिबिलिटी पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के साथ यहाँ पे हेडिंग दिख रहा हो तो हेडिंग पे क्लिक कर देना होगा। अब हेडिंग पे जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पे मोनो ऑडियो आपको इनेबल रहेगा तो प्रॉब्लम आ सकती है, या फिर लेफ्ट की तरफ रहेगा या फिर राइट की तरफ रहेगा तो प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपको मोनो ऑडियो डिसेबल रखना है और दोनों को इक्वल में रखना है, तो प्रॉब्लम है वो ऑटोमेटिकली सोल्व हो जाएगा। तो इस तरह पे लो साउंड प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं अपने Realme C85 5G में।